कभी भी परेशान मत हुआ करें, क्योंकि मेहनत का फल, मुसीबत का हल और आने वाला कल सब कुछ अल्लाह के हाथ में है। जहाँ भी देखो तेरा निशान है, मेरा भी दिल में तेरी अज़ा है। तू ही अहद है, तू ही है वाहिद, तू ही है माफी, तू ही जली है। ये सब तुम्हारा करम है।